गाइस, ये क्या बेबी एलिफेंट पे बेबी घूम रहा है। देखो हाथी दादा। ओए बेबी गिर गया। उठो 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 उठो। उठ गया बेबी। ओए बेबी तुम एलिफेंट पे मत रहो, तुम यहाँ नीचे उतर जाओ। ओ ये क्या है? ये देखो, अब ये येलो कार में एक ऑरेंज कलर का हाथी आ रहा है। आ जाओ आ जाओ येलो कार। देखो ऑरेंज कार आवाज भी कर रहा है गाइस। ये कार तो चला गया। ये एक और हाथी, एक काला हाथी है गाइस। ये देखो, अरे ये क्या, इस कार में तो शेर है। टाइगर, दिस इज टाइगर, शेर खान। बच्चों इससे डर के रहना। अब ये कार भी आगे बढ़ने को चला गया। अरे ये तो जीप है। जीप में क्या है गाइस? ओह वाह, ओह वाह, ये जीप यहाँ चला आगे, चला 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 आगे, चला आगे चला। वाह देखो गाइस, जीप में क्या है। अरे ये तो जिराफ है। जिराफ यहाँ रखा गया। वाह जिराफ भी आ गया। और ये क्या है? ये तो काऊ है गाइस। ये काऊ यहाँ आ जाएगा। ये जिराफ है। ये गाइस यहाँ तो बहुत सारे एनिमल है। एनिमल का लाइन। वाह हाथी, ये तो मम्मा हाथी है। और हाथी का बच्चा यहाँ देखो जीप में है। वाह दो हाथी हो गए हमारे पास। और ये एक तीसरा हाथी, ये सबसे छुटकू सा हाथी है जो कि बहुत प्यारा है। देखो गाइस कितने हाथी है। 1 2 3, ये 3 हाथी हो गई। वाह ये क्या है? केमल। वाह ये तो एक कैमल है। अरे कैमल तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें तो राजस्थान में होना चाहिए, पर तुम चलो इधर आ जाओ। ये देखो गाइस, ये है डियर। डियर भी है यहाँ पे। और ये देखो, ये तो फॉक्स लग रहा है। अरे एरोप्लेन है यहाँ। अरे एरोप्लेन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो तुम्हें लैंड करवाती हूँ। ये एरोप्लेन यहाँ आ गया। देखो गाइस, ये क्या पक्षी, पक्षी अपने घोंसले में है। और ये क्या इतना ब्यूटीफुल पक्षी गाइस, बहुत ही खूबसूरत है ये पक्षी तो। वाह ये तो बड़ा वाला हाथी है। इसके ऊपर क्या है? बटरफ्लाई। वाह इसके ऊपर गाइस बटरफ्लाई है। अरे बटरफ्लाई तुम्हें तो यहाँ होना चाहिए। देखो पक्षी, फूल पे पक्षी है, तुम्हें तो यहाँ होना चाहिए। तुम वहाँ क्या कर रहे थे? पक्षी गाइस फूल, फूल से रस चूसती है। अरे यहाँ भी एक टाइगर है। अरे वाह ये टाइगर पक्षी को देख रहा है। अरे पक्षी को ना खा ले ये टाइगर। देखो गाइस, यहाँ बहुत सारे एनिमल्स हैं। अरे ये फॉक्स क्यों गिर गया? उठ जाओ फॉक्स। वाह इतनी सारी एनिमल है गाइस। ये कौ यहाँ पर क्यों आ गया जंगल में? तुम्हें तो घास खाने जाना चाहिए था। चलो चलो गाड़ी पे बैठो कौ तुम, ये तुम्हारा जगह नहीं है। चलो ये ये कैमल तुम्हारा भी ये इलाका नहीं है। चलो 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 गाड़ी में, तुम भी बैठ जाओ। छोटकू हाथी तुम भी बैठ जाओ। वाह जिराफ चलो तुम भी। वाह अब ये सब चला बाजार।
बाय बाय गाइस, देखो ये जिराफ चला बाजार अपने घर को। बाय। इस कार पे देखो गाइस, इस कार पे टाइगर बैठ गया। ओ ये टाइगर तो गिर गया, फुस हो गया ये टाइगर।